जंगल में एक चिड़िया और एक खरगोश दोस्त थे। एक दिन दोनों में बहस हो गई कि कौन तेज है। चिड़िया बोली, मैं उड़कर जल्दी पहुंच सकती हूं। खरगोश ने कहा, मैं दौड़कर जीत जाऊंगा। दोनों ने दौड़ लगाई। चिड़िया हवा में उड़ गई और खरगोश जमीन पर दौड़ा। लेकिन चिड़िया खेल खेल में इधर उधर उड़ती रही और खरगोश सीधे मंजिल पर पहुंच गया। खरगोश ने हंसते हुए कहा, ध्यान से दौड़ना जरूरी है, नहीं तो तेज होना भी काम नहीं आता। कहानी से सीख मिलती है कि केवल तेज होना ही नहीं, बल्कि ध्यान और समर्पण से काम करना भी जरूरी है। मंजिल तक पहुंचने के लिए फोकस और लगन महत्वपूर्ण होते हैं।